कौन कहता है यार कि वाइफ ध्यान नहीं रखती लोगों का है? वाइफ ऐसी हो गई है, लड़कियां वैसी हो गई हैं। ये देख, मेरी वाइफ ने होममेड केक बनाया था, रात को खा चुका था मैं आधा, अब मैं सुबह खा रहा हूँ ब्रेकफास्ट के साथ, ठीक है। और होममेड है, पूरा वीट से बना है। तो ये सब कहने की बातें हैं। अच्छी लड़की चुनोगे, अच्छी लड़की चूज़ करोगे, ढूंढोगे, मिलेगी तुम्हें, है ना। अपने कर्म अच्छे रखोगे तो अच्छी लड़की भी मिलेगी। और तुम भी सेवा करो, तुम भी तो उसकी सेवा करोगे तो सब हो जाता है, ठीक है। ढूंढो, शिकायतें करने का मौका चाहिए तुम्हें बस।